ये ब्लू स्टार चिलर एयर कूल चिलर का प्रॉब्लम चेक करना है, जो है लो एम्प नो स्टार्ट का एरर है। देखिए लो एम्प नो स्टार्ट। कल रात जो है अराउंड 9:30 पे, फिर भी 9:20 पे, 9:12 पे, 9:10 पे। बेसिक इसकी ट्रबल शूटिंग के लिए मैं बता दूँ तो सबसे पहले अगर इसकी वायरिंग से आप अगर बात करेंगे, इसके जो फ्लो है तो ये लाइन न्यूट्रल देखिए। लाइन न्यूट्रल हमारा जो है ओवरलोड रिले से लेते हुए इमरजेंसी ऑफ, फिर उसके बाद में 1 एम्प रीसेट स्विच है वहाँ पे, फिर वहाँ से जो हमारा मोटर प्रोडक्शन का जो डिवाइस है वहाँ पे जाना है। पहले मोटर प्रोडक्शन डिवाइस के चेक करेंगे। हमें इसमें लाइट आना चाहिए, ग्रीन लाइट। इसमें लाइट नहीं आ रहा अभी, आप देख सकते हैं। कंप्रेसर स्टैंड बाई ग्रीन लाइट, कंप्रेसर रनिंग, ग्रीन लाइट फ्लैश होता है जब वो कंप्रेसर जो है ग्रीन लाइट इसमें आना चाहिए मोटर प्रोडक्शन में, लेकिन अभी आ नहीं रहा है। तो सबसे पहले देखेंगे वहाँ पे क्या चीज़ का इशू है बोल के। तो मैंने ऑलरेडी इसको ट्रबल शूट किया है, इसका फॉल्ट फाइंड किया है। तो क्या है ये हमारी जो 5 एम्प जो ये MCB है लाइन न्यूट्रल की, ये लाइन न्यूट्रल की जो MCB है, यहाँ से हमारा जो है ये पुश बटन है, इमरजेंसी स्टॉप का बटन है, किसी ने एक्टिवेट कर दिया है तो उस वजह से वो एरर हमें जो है कंटिन्यूसली दिखा रहा है। तो ये रिलीज़ करेंगे, ऐसा रिलीज़ करेंगे अभी, क्योंकि हमारा ऑलरेडी यहाँ पे OLR जो है हेल्थी है, ट्रिप पोजीशन में नहीं है, हेल्थी पोजीशन में है OLR हमारा। अब वहाँ पे MPD देखेंगे, अभी देख सकते हैं MPD पे लाइट आ गया है। इसका मतलब अभी जो है कंप्रेसर हमारा स्टार्ट होगा, कोई भी एरर नहीं दिखाएगा। तो इस तरह से बेसिक आप जो है अपना जो वायरिंग डायग्राम होता है उसके थ्रू जो है ट्रबल शूट कर सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। अब कंप्रेसर चालू होगा, कंप्रेसर चालू होने के बाद में जो इसके अंदर जो है लाइट ग्रीन लाइट जो है ब्लिंक करना, मोटर प्रोडक्शन डिवाइस जो है MPD है, तो फिर इसके अंदर ग्रीन लाइट ब्लिंक कर रहा है। इसका मतलब क्या बोले तो अभी कंप्रेसर चालू होगा। अगर वो कांस्टेंट रहता तो स्टैंड बाई पोजीशन में होगा।